ये आपकी ब्राउन और ये आपकी ब्लैक। ठीक हो गया। ये इसी तरह ये कैपेसिटर है, ये देखें, ठीक हो गया। और ये मीटर लगाया हुआ है साथ, और अभी ये बटन ऑन करने लगा हूँ। ये देखें चल गया है, ये 0.1 एम्पेयर ये चल रहा है अभी। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये कनेक्शन ठीक है। ये इसका ठीक हो गया। ये दबाएंगे आगे से, एम्पेयर ऊपर जाते हैं। अब छोड़ा, एम्पेयर वापस 0.2 एक ही तरफ आ जाते हैं। इसका मतलब ये है, ये बेहतरीन है।